हेलो पेरेंट्स, मैं पिंकी स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल पेरेंट्स हेल्प पे। माय डियर पेरेंट्स, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। जय श्री कृष्ण, राधे राधे। माय डियर पेरेंट्स, आज मैं आपको अपनी वीडियो में बताने वाली हूँ कि आप सभी जानते हैं जैसे कि बरसात का मौसम चल रहा है, बारिश का मौसम है और इस मौसम में अक्सर ऐसा होता है कि हमारे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चों को बहुत जल्दी सर्दी खांसी लग जाती है। आप सभी जानते हैं बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, उनकी इतनी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग नहीं होती है कि वो आए मौसम में चेंज को एक्सेप्ट कर पाए। मीन्स जैसे ही मौसम चेंज होता है, सर्दी से गर्मी आती है, गर्मी से बरसात का मौसम आता है या फिर बरसात के बाद फिर सर्दियाँ का मौसम धीरे धीरे स्टार्ट होने लगता है, तो बच्चे उतनी जल्दी अपनी बॉडी को उस माहौल में नहीं डाल पाते हैं, वो बहुत जल्दी बीमार पड़ जाते हैं। तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे क्योंकि बरसात का मौसम चल ही रहा है और बच्चे बहुत ज़्यादा बीमार पड़ रहे हैं, जिसमें सर्दी खांसी जुकाम ये कॉमन है। तो अगर आपको कुछ भी ऐसे सिम्टम्स अपने बच्चे में नज़र आ रहे हैं तो आप स्टार्टिंग में ही अगर ये जो मैं आपको आज होम रेमेडीज़ बताऊंगी ये अप्लाई कर लेती हैं तो आपका बच्चा 3-4 दिन में रिकवर कर लेगा। मीन्स पहले दिन तो देखिए, पहले दूसरे दिन तो काफ़ी तेज़ जुकाम सर्दी ये सब चीज़ रहती है, लेकिन आप स्टार्टिंग में ही कुछ स्टेप फॉलो कर लेती हो तो वो चीज़ फिर इम्प्रूव हो जाती है, बच्चा नॉर्मल होने लगता है। तो इन्हीं के बारे में हम बात करेंगे कि बरसात के मौसम में हम अपने बच्चे के सर्दी खांसी जुकाम के लिए क्या बेटर कर सकते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो शुरू करते हैं हम अपनी फर्स्ट रेमेडी से। बात करते हैं बिल्कुल छोटा बच्चा है जो आपका नवजात है, मीन्स आपका जो 0 से लेकर 6 मंथ तक के बच्चे के लिए मैं बता रही हूँ कि आप अगर इतने छोटे बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम हो जाए तो आप क्या कर सकते हैं। देखिए, आप अगर बच्चे डॉक्टर के पास ले जाओगे तो अगर 2-3 महीने तक का बच्चा होगा तब डॉक्टर दवाई देने में भी बहुत ज़्यादा हेजिटेट होते। क्यों? क्योंकि इतने छोटे बच्चों के लिए क्या दवाई दें। डॉक्टर भी मना करते कि इतने छोटे बच्चे को बहुत ज़्यादा मेडिसिन ना दी जाए। तो ऐसे में आप कुछ होम रेमेडीज़ द्वारा बच्चे की सर्दी खांसी को ठीक कर सकते हो। जब भी आपको लगे कि बच्चे की रनिंग नोज हो गई है और बच्चा की छाती में भी कफ जमा हो गया है, सांस नहीं ले पा रहा है और हल्की हल्की उसकी कफिंग स्टार्ट हो गई है, तो सबसे पहले आपको क्या काम करना है कि अगर आप अच्छे से फीड करा पा रही हैं तो अपनी फीड ही सबसे ज़्यादा कराएं, क्योंकि ऐसा ही कहा जाता है कि माँ का दूध हर बीमारी का इलाज है। ये 0 से 3 या 0 से 6 मंथ तक के बच्चों के लिए अप्लाई आप कर सकती हैं। आप सबके घर में हल्दी होगी, हल्दी का पेस्ट आपको बनाना है हल्के गुनगुने पानी के साथ। आपको हल्का गुनगुना पानी लीजिए और उसके साथ आप उसका पेस्ट बनाइए और पेस्ट अच्छे से बन जाए वो, तो उस पेस्ट को बच्चे की आप हथेली, बच्चे के आप तलवे, उसकी छाती पर अच्छे से मल दीजिए, उसकी जो बैक है उस पर अच्छे से मल दीजिए। तो ये हल्दी क्या करती है, बच्चे के सर्दी को जड़ से ख़त्म करती है और उसे अंदर ही अंदर गर्माहट देती है, उसके कफ को भी पतला कर देती है और ताकि वो उसके अगर चेस्ट में जमा है तो वो भी उसके पॉटी के रास्ते से निकल जाएगा, उसके ये चेस्ट में जो भी कफ है वो निकल जाएगा और उसे सांस लेने में भी आसानी रहेगी। आप गले से लेकर नीचे तक उसका ये लेप लगा दीजिए। जब भी आपका बच्चा सो रहा होता है तब आप इस चीज़ को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और फिर आराम से कुछ थोड़ी देर बाद, घंटे 1-1.5 घंटे बाद आप हथेलियों में से निकाल सकते हैं, क्योंकि छोटा बच्चा मुंह में दे सकता है, आँख में दे सकता है, तो दिक्कत हो जाएगी। बड़े बच्चे के साथ इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। जब सो रहा हो तब अगर आप ऐसा करेंगे तो फिर इतना प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इससे सब चीज़ ठीक हो जाती है। जो कफ जमा है वो भी निकल जाएगा, सांस लेने में भी दिक्कत नहीं होगी, अंदर से बच्चे का शरीर है वो गर्म बना रहेगा। अगर आप बच्चे को ऊपर का दूध पिला रही हैं तो उसमें आप चुटकी भर हल्दी डाल सकती हैं। छोटा बच्चा है तो बहुत मामूली सी हल्दी डालें, ठीक है। तो उससे अगर उसके गले में किसी प्रकार की सूजन है या उसका गला बैठ गया है या कोई भी दिक्कत हुई है तो वो हल्दी से वो ठीक हो जाएगा। हल्की फुल्की हल्दी भी छोटे बच्चे के लिए तो चुटकी भर हल्दी सफिशिएंट है। तो उसको आप जो भी दूध ऊपर से पिलाती हैं उस दूध में मिलाकर अपने बच्चे को दे सकती हैं। अब जो नोज़ आपके बच्चे की ब्लॉक हो गई है उसके लिए आप क्या करें, तो आप नेज़ल ड्रॉप का यूज़ कर सकती हैं। बच्चे का सर पीछे की तरफ कर उस नेज़ल ड्रॉप को आप डाल सकती हैं। उसके लिए आप डॉक्टर से कंसल्ट कर रहे हैं कौन सा नेज़ल ड्रॉप से आराम से आपको किसी भी केमिस्ट शॉप पर मिल जाएगा, तो उसको आप डालकर उसकी नोज़ को क्लीन कर सकती हैं। जो नेज़ल एस्पिरेटर है उनको यूज़ करें। जो भी म्यूकस जमा हो जाता है बच्चे की नोज़ में जिससे कि बच्चे सांस नहीं ले पाते, तो उससे आप जो नेज़ल एस्पिरेटर से उसको बाहर निकाल सकती हैं म्यूकस को, ठीक है।
तो छोटे बच्चे के लिए आराम से ये रेमेडी सबसे फ़ायदेमंद है, जिनको आप दवाई नहीं दे सकते हो। ठीक है, आप अपनी फीडिंग, हल्दी का पेस्ट, ठीक है, और ये नेज़ल ड्रॉप्स डाल सकते हो। साथ ही साथ आप अपने बच्चे को, जो छोटा बच्चा है, उसको आप विक्स की भाप दे सकते हो, लेकिन सिर्फ बेबी विक्स जो है वही आपको यूज़ करनी है। बड़े लोगों के लिए होते हैं वो वाली नहीं यूज़ करनी है, वो बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल रहती है। उसकी स्मेल इतनी स्ट्रॉन्ग होती है कि बच्चा उससे इरिटेट हो जाता है, इसलिए जो बेबी विक्स है वो आप यूज़ करें। गर्म पानी में अच्छे से ये थोड़ा सा उसमें विक्स डाल दें गर्म पानी में, और उसमें कॉटन का कपड़ा भिगो के बच्चे की नोज़ पर रख दें, जिससे कि बच्चे की जो नाक है वो खुल जाएगी और वो गहरी गहरी सांस ले पाएगा। ठीक है, तो उसका जुकाम में आराम मिल जाएगा, खांसी में भी कोई दिक्कत नहीं होगी। अजवाइन की पोटली मैंने कितने पेरेंट्स को बताई है कि आप अजवाइन की पोटली भी बना सकते हैं। अजवाइन और लहसुन की कलियां गरम कर लें तवे पर डालकर, और फिर उसकी पोटली बनाने, उसको बच्चे को सुंघाते रहें। उसी हल्की गरम पोटली से बच्चे की चेस्ट की भी आप हल्की सिकाई कर सकते हैं, ताकि उसकी, देखिए, जुकाम खांसी में सब में आराम मिलेगा, राहत मिलेगी। ठीक है, तो उस पोटली से आप बच्चे को सुंघा सकते हैं। उसकी पीठ पर भी उसकी सिकाई कर सकते हैं, और छाती की भी उस पोटली से आप सिकाई कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। लेकिन आपको ये, जैसे ही आपको हल्के से भी लक्षण दिखाई देते हैं बच्चे में, तभी से आप शुरू कर दें, तभी इम्प्रूव मिलेगा। अगर आपने 1-2 दिन निकाल दिए तो बच्चे को बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाएगी, फिर तो आपको डॉक्टर की दवाई बच्चे के लिए लानी पड़ेगी। ठीक है, अब बड़े बच्चे हैं जो आराम से आपके 1 साल से ऊपर के हैं, उन पर भी ये आप अजवाइन की पोटली अप्लाई कर सकते हो। हल्दी वाला दूध आराम से बच्चे पी लेते हैं, उनको हल्दी वाला दूध पिलाते रहिए, बच्चे का सर्दी खांसी जुकाम बिल्कुल चला जाएगा। जो 1 साल से ऊपर के बच्चे हैं, आप उनको क्या कर सकते हैं कि नींबू और ये आपका शहद, यानी 1 चम्मच आप शहद लीजिए, उसमें आप हल्का सा नींबू निचोड़ लीजिए, 3-4 बूंदें आप नींबू निचोड़ कर वो आप अपने 1 साल के बच्चे से, जो 1 साल से ऊपर का बच्चा, उसे आराम से आप खिला सकते हो। कोई ऐसा इशू नहीं रहता, बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। बच्चे की सूखी खांसी या गीली खांसी कैसी भी हो, उसमें ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। हल्की से कुछ ड्रॉप नींबू की, और आपका ये 1 चम्मच से जो शहद है, ये आप अपने बच्चे को दे दें। ऐसे ही आप शहद में जो पिसी हुई सौंठ है, यानी पिसी हुई अदरक, उसका पेस्ट भी आप बनाकर बच्चे को दे सकते हैं। यानी 1 चम्मच आप शहद ले लीजिए, उसमें कम से कम चुटकी भर आप उसमें सौंठ डाल लीजिए पिसी हुई, और वो अपने बच्चे को आप चटा सकती हैं। दिन में 2 या 3 बार हल्का आप उसको आधा चम्मच करके दे दें। आधा चम्मच आपने सुबह दे दी, आधा चम्मच आपने दोपहर में दे दी, आधा चम्मच आपने रात को दे दी, तो बच्चे की खांसी में आपको डे 1 से ही इम्प्रूवमेंट मिल जाएगा। तो ये आप नींबू शहद और ये आपका शहद और ये सौंठ, ये दोनों भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, लेकिन ये आपको 1 साल से ऊपर के बच्चे को देना है, छोटे बच्चे को मत दीजिए। ठीक है, तो बड़े बच्चे को आप हल्का गुनगुना जो पानी होगा वो आप बच्चे को पिलाते रहे, उससे बच्चे के गले की जो सिकाई होती रहेगी, खांसी में भी आराम मिलेगा। छोटे बच्चे को भी आप जो गर्म पानी 1-1, 2-2 चम्मच दिन में 2-3 बार पिलाते रहें, उससे बच्चे का गला साफ़ होगा, जो घरघराहट की आवाज़ है वो भी ख़त्म हो जाएगी, और खांसी में भी बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। ठीक है, तो ये कुछ होम रेमेडीज़ हैं। ये आपको जैसे ही पता चल रहा है कि हाँ, बच्चे को सर्दी खांसी के कुछ सिम्टम्स नज़र आ रहे हैं, तो आप बिल्कुल ये सारे रेमेडी अपने बच्चे पर अप्लाई कर दें, तो आपको 2nd डे से ही इम्प्रूवमेंट लगने लगेगा, और बच्चा एकदम सही हो जाएगा। 4-5वें दिन तो बच्चे को लगेगा ही नहीं कि खांसी हुई है। पर्सनली मैं ये सारी चीज़ें अपने बच्चे के लिए यूज़ करती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा इनसे बेनिफिट मिलता है। तो बहुत ही कम ऐसा होता है कि मुझे बच्ची अपने डॉक्टर के पास ले जानी पड़े, लेकिन मैं इन सारी रेमेडीज़ से ही घर पर ही इम्प्रूव कर लेती हूँ, अपने बच्चे की सर्दी खांसी को कंट्रोल में ले आती हूँ। तो उम्मीद करती हूँ कि अगर आपके बच्चे को भी सर्दी खांसी जुकाम हो रखा है, तो ये आप ज़रूर ट्राई करके देखें। आई होप आपके लिए ये वीडियो बेनिफिशियल रहे। तो माय डियर पेरेंट्स, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।